फ्रेंड्स अभी मैंने टाइपिंग कर रहा था। मैंने इस तरह से टाइपिंग कर रहा था। तो जो कंपनी का जो है क्वांटम कंपनी का कीबोर्ड था और बहुत अच्छी कीबोर्ड है और बहुत ही अच्छे में सस्ते में आपको अमेज़ॉन पर मिल जाएगा। मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप लोग परचेज़ कर सकते हैं। और बहुत अच्छी कंपनी की कीबोर्ड है और बहुत इससे फास्ट टाइपिंग होती है। और भी कंपनी के कीबोर्ड होते हैं, आप ले सकते हैं। और चलिए इसका हम अनबॉक्सिंग करते हैं और अनबॉक्सिंग करने के बाद इसके अंदर का लुक और डिज़ाइन को हम लोग देखते हैं। तो फ्रेंड चलिए अनबॉक्सिंग को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स फाइनली मेरा अनबॉक्सिंग हो चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं कीबोर्ड पर भी एक क्वांटम का लोगो यहाँ पर लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। और इसकी फैंसिंग और इसकी डिजाइनिंग लुक बहुत ही अच्छी कीबोर्ड है और यह बहुत अच्छी कीबोर्ड है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसके बैक के बारे में बात करें पीछे, तो इसको आपको मिल जाएगा क्वांटम का एक लोगो मिल जाएगा, क्वांटम लिखा हुआ। और बहुत अच्छी कीबोर्ड है। और अब यहाँ पर यदि आप कीबोर्ड को आप लेना चाहते हैं, परचेज करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप लोग खरीद सकते हैं। इससे बहुत फास्ट टाइपिंग होती है और यह टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए बहुत ही अच्छी कीबोर्ड है। तो फ्रेंड्स बस आज के लिए इतना ही। बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा।